मेरे, आपके और हम सबके कॉन्टैक्ट नंबर 6, 7, 8 या 9 से शुरू होते हैं, लेकिन 0 या 1 से क्यों नहीं। इंडिया में जब मोबाइल फोन इंट्रोड्यूस हुआ था तो सिम के कम यूजर होने की वजह से मोबाइल नंबर 7, 8 या 9 से शुरू होते थे, लेकिन धीरे धीरे करते करते जब यूजर की संख्या बढ़ गई तो 6 को भी शामिल कर लिया गया। तो ऐसा है, 6 से लेकर 9 के बीच के सभी नंबर्स को मोबाइल नंबर के लिए कर दिया गया। 0 को एसटीडी कोड, 1 को सरकारी सेवाएं और 2 से 5 तक के सभी अंकों को लैंडलाइन नंबर के साथ लिंक कर दिया गया। इसलिए हमारे इंडिया में एसटीडी कोड के लिए 0 से नंबर शुरू होते हैं, सरकारी सेवाओं के लिए 1 से शुरू होते हैं और 2 से 5 तक लैंडलाइन नंबर का यूज होता है और 6 से लेकर 9 तक के बीच मोबाइल नंबर का यूज होता है। आई होप जिस इन्फॉर्मेशन के लिए आपने इस वीडियो पे क्लिक किया था वो इन्फॉर्मेशन आपको मिल गया। डू सब्सक्राइब आवर चैनल ताकि और भी इन्फॉर्मेशन के डोज आप तक पहुंच पाए।